इन कैटन्स को यहाँ पर फेंक देती हूँ। एमजे तुमने मेरी चेन देखी कहीं? नहीं यार मैंने तो नहीं देखी। तो मेरी चेन गई किधर? कहाँ खोजूं उसे? लास्ट टाइम तुमने चेन कहाँ रखी थी? यही बेड पर रखी थी जब रूम की सफाई कर रही थी मैं। ध्यान से देखो यही बेड पर कहीं गिरा होगा। नहीं गिरा है, मैंने अच्छी तरह से खोज लिया है। अरे वाह ये तो सोने की चेन है। क्या बात है, इसे बेचने पर बहुत ज्यादा पैसे मिलेंगे। जल्दी से ज्वेलरी की दुकान पे चलती हूँ। मिल जाना यार। तुम चिंता मत करो, मैं दूसरी चेन दिला दूंगा। पता है वो चेन मेरी माँ ने दिया था। भैया इस चेन के कितने पैसे मिलेंगे? रुकिए मैं वजन करके बताता हूँ। हाँ जी बहन, तो इसके 6,000 रुपए मिलेंगे। ठीक है दे दीजिए। चेन की दुकान पर तो आ गया, लेकिन कौन सी चेन लूं जो उसे पसंद आ जाए। ये चेन कितनी की है? 6,000 की पड़ेगी। ठीक है इसे दे दीजिए। ये लो तुम्हारे लिए एक नया चेन लेकर आया हूँ। अरे वाह ये तो मेरी माँ की ही चेन है।